This conference will now be recorded. Let's start today's topic with subscript and superscript tag. Okay, right? तो सबस्क्रिप्ट जो टैग है बच्चों, सबस्क्रिप्ट, इसके लिए जो टैग है वो होता है हमारा एस यू बी. क्या होता है? एस यू बी. और सुपरस्क्रिप्ट के लिए हमारा टैग होता है एस यू पी. ओके, एस यू पी. यस, महक हैविंग इशू दैट शी नॉट एबल टू सी माई स्क्रीन. वट अबाउट अदर्स? Others can see my screen? Yes. Okay. Mac, I think your network is slow. That is the reason you are not able to see my screen. Students, are you seeing Alit Plus screen? Yes, students. Okay. Okay, that's good. That's good. Okay, so let's continue again. So we have subscript and superscript. Okay, what is the meaning of subscript and superscript? Bacho, this is a type of formatting. This is what? This is type of formatting. And what type of formatting? Like I'm writing one thing. Just wait. Okay, in super is subscript, like what? As you write a chemistry formula H2O. Okay, it means what? This is called subscript. What? This two is what? Subscript. What is the actual meaning of subscript? Let's discuss. Let's suppose this is your notebook. Okay, this is your notebook, and in your notebook there are lines like this where you wrote your content. Okay, and I'm writing H2O, but this is not the right way to write the H2O. H2O must be written as H2O, like this, right? When subscript is called, when text, any content below the baseline. Okay, this is called baseline. And this is also called baseline, है ना? जब किसी भी टेक्स्ट के बॉटम बेसलाइन एंड अपर बेसलाइन वी कैन से, ठीक है? एंड जस्ट आई एम राइटिंग H2O, राइट? सो दिस इज द अपर बेसलाइन एंड दिस इज द लोअर बेसलाइन, ठीक है? अगर हम किसी भी टेक्स्ट को बेसलाइन से नीचे लिखते हैं, है ना, लोअर बॉटम बेसलाइन से, दिस इज बॉटम बेसलाइन, दिस इज टॉप बेसलाइन. जब हम किसी भी टेक्स्ट को बॉटम बेसलाइन से नीचे लिखते हैं तो उस कंसेप्ट को कहते हैं सबस्क्रिप्ट. क्या कहते हैं बच्चों? सबस्क्रिप्ट, राइट? सो मेनी प्लेसेस यू कैन सी, लाइक इन मैथमेटिक्स, x2 + y2 + z = 0, है ना? So that two is what? Subscript. That two is what? Subscript, right? So anything which is below the
bottom, below the bottom baseline. Anything that is below the bottom baseline, that is called subscript. Okay. Now, in the other hand, what is the superscript? Anything above the baseline. For example, you are in the 10th class and you write 10th and 1th. Okay. So this is the top baseline. This is the bottom baseline. So you write th above the top baseline. जो टॉप बेस लाइन है, जो आपका जो कंटेंट है, जो भी आपने लिखा है, उसके उसके अबव, उसके टॉप बेस लाइन से ऊपर अगर आप किसी कंटेंट को शो करना चाहते हैं तो वो कहलाया जाता है सुपर स्क्रिप्ट. ठीक है. और उसके लिए टैग क्या है? एसयूपी. और सबस्क्रिप्ट के लिए टैग क्या है? एसयूबी. राइट. सो हाउ कैन वी डू दिस? लेट्स सी विद ए सिंपल एग्जांपल. आई वॉन्ट टू राइट H2O by using subscript. Okay. So let's one thing to be considered, that 2 is 2 ko hume cable subscript mein leke jana hai. H aur O ko nahi, cable 2 ko. Jis content ko hume subscript ya superscript character banana hai. Jis content ko hume subscript ya superscript content banana hai. Usi ko hum sub ya super ke andar likhenge. Okay. देखिए कैसे करना है. तो आई राइट एच टू ओ. राइट, एच टू ओ. बट दिस एच टू ओ, टू इज वॉट? सबस्क्रिप्ट. सो आई यूज एस यू बी क्लोज एंड एस यू बी क्लोज. एस यू बी स्टार्ट एंड एस यू बी क्लोज. सो यू कैन सी दिस टू गो टू द गो बिलो टू द बॉटम बेस लाइन. ओके itself. Let's see the code. Very simple. And in the same way I use can this. So I use 10th th. So I use super and slash sup. Okay. This is done. Let me complete this. Okay. Just cancel it. Just I clear this all drawings and back to the I'm writing here my code, just H2O, and I want subscript it. Okay, sorry, 2. Okay, and I use BR here. Now I need to do what? UP, sorry, 10th SUP, and here I need to write what? TH only. Okay, and I save this and I run this code on my web browser and I do F5 and you can see H2O, 2 is the subscript here and th is the superscript here. Okay, so you can write anything like this. Okay, anything like this. So this is subscript and this is what? Superscript. Okay, so I think this is very small formatting concept with the text. Okay, so you can use subscript and superscript as per your requirement. Okay, I think this is clear. No more requirement to be explanation, and let's move to the new page. Okay, this time you can take the screenshot for it. Students, you can take the screenshot for it also. Okay, chaliye. So let's move to the next. And so our main topic is, what we have, our main topic is image on web page. Okay, image on web page. Ek to bachcho humne padha tha, aapko yaad hoga,
बॉडी के साथ एक एट्रीब्यूट बैकग्राउंड, याद है? याद है, जहां पर हम एक इमेज लगाते थे बैकग्राउंड, ठीक है। बट बच्चों ये जो इमेज हम सीख रहे हैं, इमेज ऑन वेब पेज, ये बैकग्राउंड वाली इमेज नहीं है। बैकग्राउंड में तो क्या होता है कि हमने एक इमेज सेट कर दी और इमेज वहां पर आपकी लग गई, लेकिन अभी हम इस तरीके से नहीं करना चाहते। अभी हम क्या करना चाहते हैं वो समझिए, ठीक है। मैं आपको एक शो करता हूं, जैसे आई राइट, ओके, आई ओपन माय गूगल, जस्ट वेट, ओके, आर यू एबल टू सी द गूगल पेज? यस ऑल स्टूडेंट्स, आर यू एबल टू सी द गूगल पेज? ओके, दैट्स गुड। सो लेट्स कंटिन्यू। आई एम सर्चिंग टिम बर्नर्स ली। यू नो अबाउट टिम बर्नर्स ली? Who are Tim Berners-Lee? Yes. Who is Tim Berners-Lee? Anyone? Yes. Founder of www. That's good. That's good. Okay. Founder of HTML also. That's good. That's good. क्या बात है? You all are very smart. Huh? That's good. Let's move on. So you can see this page. I have one Wikipedia page. So I click on this, okay, and you can see, guys, you can see the image of Tim Berners-Lee here. This is the image. Agree? This is the image. There are some content, right? There are some content. With this some content, I have Tim Berners-Lee image here. Agree na? So this is not a background image. This is a image on web page. This is image on web page. Okay. This is image on web page. So this image, this type of image. Okay. I can copy this image also. I can copy this. So I don't want to copy, but by like this, I want to insert a image on web page. Background is a complete different task. Background means I want to set some background on the web page. But what is the meaning of that image? Ki I want to insert a web page image just like this. Just I want to create a portfolio of someone, right? So let's suppose the date of birth of this okay, Tim Berners-Lee in 2014, okay, John Lee, 8 June 1995, age 64, ठीक है, 64 की इनकी एज है और 1955 में ये इन्होंने बर्थ लिया था। चलिए तो हम क्या करने वाले हैं बच्चों, एक जल्दी से एक इमेज इंसर्ट करने वाले अपने पेज पर, बहुत ही आसान तरीके से, और कैसे करेंगे वो देखते हैं, ठीक है। चलिए तो बैकग्राउंड का मतलब अलग है ना। चलिए मैं आपको दोनों चीजें करके दिखा देता हूं। एक अच्छा सा बैकग्राउंड डाउनलोड करते हैं पहले गूगल के पेज से, एक बढ़िया सा बैकग्राउंड, ओके, जस्ट बैकग्राउंड इमेज, इमेज डाउनलोड, हाँ, बैकग्राउंड इमेज डाउनलोड, गो टू द इमेजेस and okay, let, there are so many options, full screen image are there, HD wallpapers are there, green, no free, let's see full screen images here, and just choose one of the best. Okay, this is nice.
Okay, let's copy this. Okay, and should I click on this, and I want some HD images. Just wait. I showing you the game. अगर आपको बच्चों एकदम हाई एच डी इमेजेस डाउनलोड करनी है तो देखो क्या करना है, ये बैकग्राउंड इमेज आपने सर्च कर ली, ठीक है, यहाँ पर जाना टूल्स के अंदर, ठीक है, टूल्स टूल्स के अंदर आता है साइज, और साइज के अंदर आपने लार्ज मीडियम आइकन ऐसे कोई सा भी साइज आप ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे क्या साइज लिया है, लार्ज में क्लिक कर देता हूँ। तो अभी तक वो एनी साइज दे रहा था, अभी मैंने क्या कर दिया यहाँ पर लार्ज पर क्लिक कर दिया। इसके बाद यहाँ पर है कलर, आप कोई कलर कॉम्बिनेशन चाहते हैं या ट्रांसपेरेंट चाहते हैं या फिर टाइप, आपको क्लिप आर्ट चाहिए, लाइन ड्राइंग चाहिए, जीआईएफ इमेज चाहिए, राइट। टाइम का मतलब होगा लेटेस्ट, कि पास्ट 24 आवर्स के अंदर जो भी अच्छी इमेजेस आई हैं वो हमें चाहिए। देखो ये पास्ट 24 आवर की इमेजेस हैं जो गूगल पर अपलोड हुई है, यू कैन डू दिस। अगर आपको पास्ट वन वीक के अंदर जो भी इमेजेस अपलोड हुई है वो आपको देखनी है तो वो ये है, राइट। तो इस तरीके से देखिए, ये 5 डेज एगो हुई है, गूगल के ऊपर जो ये इमेजेस अपलोड हुई हैं ये आप इस तरीके से यहाँ पर टूल्स का यूज करके अलग अलग इमेजेस को अप्लाई कर सकते हैं। ओके, दिस इज लेटर आई विल टेल यू दिस टाइप ऑफ सर्चिंग टेक्निक्स, ठीक है। अभी हम एक अच्छी सी इमेज यहाँ से उठा लेते हैं, आई थिंक मेरे को ये इमेज भी बहुत अच्छी लग रही है, ठीक है, वेरी कलरफुल एंड वेरी ब्राइट, राइट। Just download this, clicking on it, and save image, and I download this image inside our folder. Go to the class 10th and images, right? So I set it a BG, right? Just BG background, huh? Okay, I back to the page. चले, तो हम अपने वापस पेज पर आ जाते हैं और चलते हैं अपने कोड पर, ठीक है। तो बच्चों बैकग्राउंड पहले एक लगा लेते हैं जल्दी से। तो आपको याद है बैकग्राउंड लगाने के लिए हम क्या करते थे, बैकग्राउंड इक्वल टू, और हमारे इमेज का नाम था bg.jpg, राइट। लेट मी चेक, क्या ये इसका नाम jpg ही था, एंड यस bg, एंड इसका एक्सटेंशन जो है वो चेक कर लेता हूं, वो है jpg, राइट, .jpg, दैट्स ओके। नाउ लेट मी रन दिस कोड, ओके, एंड आई नीड टू बी ओके, देन लेट्स सी व्हाट हैपन। ओके, इमेज तो नहीं आई, व्हाट इज द प्रॉब्लम, एनीवन कैन सॉल्व दिस प्रॉब्लम, दिस इज द कोड, लेट्स सी, दिस इज द कोड, एंड हियर योर इमेज, right, here your image, this is the code, here your image, and in this folder this is your html file, this is your file, inside this folder we have image, inside this folder, okay, here is the html file, inside this folder we have an image, this one, right, what, and this is the code, sorry, and this is the code, okay, let me just, this is the code. What mistake I did? Okay, folder name problem. Folder name. Give me the code. How can I solve this problem? Yes. Press F5. Yes, I done. Mradul F5. मैंने कर दिया. Image load नहीं हो रही है. लेकिन ये देखिए मैं यहाँ पे reload कर रहा हूँ. But image load नहीं हो रही है हमारी. Give me the code. You have to put this both in the same folder. Manvi, any other option right now? Any other option? Folder name, someone say folder name. Kaise likhenge? Rashi, folder name kaise likhenge? Ah, yes, Palak. That's good answer. Palak, yeah. That is the good answer. Ye dekho bacho. Palak ka answer main yahan pe paste kar deta hu. Aur ye hai Palak ka answer. Itna sa karna tha bas. पलक गुड जॉब, इतना सा सिर्फ करना था। पलक ने ये मैसेज अभी हमें मुझे सेंड किया, ये आपको शायद मिल गया होगा क्योंकि ये पब्लिकली मैसेज था। इमेज यानी कि जिस फोल्डर के अंदर हमारा वेल
अलग इमेजेस आएगा क्योंकि फोल्डर का नाम इमेजेस है। तो जिस फोल्डर के अंदर हमारी इमेजेस है, ठीक है, देखो ये सारी चीजें इमेज नाम का फोल्डर है और यहाँ पर है होम नाम का फोल्डर है। तो मैंने आपको बताया था कि हम इमेजेस को, सारी इमेजेस को एक फोल्डर के अंदर रखेंगे, है ना, बताया था ना। तो हमें सिर्फ इतना करना है कि यहाँ पे लगाना है स्लैश एंड IMAGES इमेजेस, ठीक है, ये मैंने आपको पहले भी बताया था, ठीक है, यहाँ पर लाइक दिस, ठीक है। सो लेट्स आई रन दिस कोड नाउ एंड आई डू रीलोड एंड यू कैन सी हियर, ओके सॉरी, वो इमेज के पास हमारा ये मैसेज भी आ गया, सॉरी, ये मैं डाल देता हूँ, ठीक है, सेव कर देते हैं एंड बैक टू द पेज एंड यू कैन सी हियर योर इमेज, दिस इज योर इमेज, हाँ, एंड दिस इमेज इज क्वाइट बिग एक्चुअली, सो दिस इमेज नॉट शोइंग मी कंप्लीट, लेट मी ट्राई सम अनदर इमेज, जस्ट वेट, या वी हैव अनदर इमेज ऑफ या दिस वन राइट, बटरफ्लाई वी हैव ऑल्सो, सो लेट्स अप्लाई दिस एज ए बैकग्राउंड, वेरी नाइस इमेज वी हैव, एंड आई नीड टू अप्लाई बटरफ्लाई हेयर एंड दैट इज वॉट GIF, ना रिमेंबर GIF इमेज होती है हमारी, एंड आई डू F5 एंड बटरफ्लाईज आर मूविंग ऑन हेयर, राइट। सो बच्चो दिस इज द बैकग्राउंड, नाउ आई कैन राइट एनीथिंग ऑन दिस बैकग्राउंड, माई सेकेंड थिंग इज वॉट, आई वॉन्ट टू अप्लाई सम कलर, आई वॉन्ट टू अप्लाई सम अनदर इमेज ऑन द वेब पेज, दिस इज माई द रिक्वायरमेंट। सो हाउ कैन वी अप्लाई अनदर इमेज, लेट्स मूव विथ दिस, ओके, सो दिस इज द बैकग्राउंड, ओके, आई डोंट वॉन्ट टू अप्लाई बैकग्राउंड, माई रिक्वायरमेंट इज टू अप्लाई इमेज। तो इमेज लगाने के लिए बच्चों हमें क्या करना है, टैग यूज करना है IMG, ओके, और ये जो IMG टैग है ये बच्चों हमारा एम्प्टी टैग है। कैसा टैग है बच्चों, ये हमारा एम्प्टी। कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एम्प्टी टैग, यस, कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एम्प्टी टैग, ओके, I received answers. Independent tag, that's good. Yes. Anything else? Little bit more. It has no closing bracket. That's good, Manvi. Open tag. Okay. Independent tag. Okay. That's good. While has no end tag. That's good. Bhumi, Manvi, Tanish, Rajat. That's good. So it means what is the empty tag which don't have any closing tag. Okay. We have start tag, we have end tag, or should I say we have open tag, we have close tag. A same way, empty tag are those tag which do not have any close tag, है ना? जिनका अपना खुद का कोई close tag नहीं होता है, वो हमारे बच्चों कहलाए जाते हैं empty tags, right? तो image tag का भी कोई closing tag नहीं है, but बच्चों इस image tag के लिए एक important एट्रीब्यूट है जो आपको यूज करना ही पड़ेगा, इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट है, दैट इज SRC, ओके, इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट क्या हमारा SRC, दैट SRC मींस सोर्स, ओके, एंड इस सोर्स की वैल्यू क्या होगी, लेकिन कैसे अप्लाई करेंगे इसको, IMG SRC इक्वल टू, नाउ द क्वेश्चन, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ दिस सोर्स, इमेज नेम विद एक्सटेंशन, ठीक है, इमेज नेम विद एक्सटेंशन, तो सोर्स हमें लगाना ही पड़ेगा, SRC टैग हमें लगाना ही पड़ेगा अगर हम अपने वेब पेज पर किसी इमेज को लगाना चाहते हैं तो, ठीक है, अगर हम अपने वेब पेज पर किसी इमेज को लगाना चाहते हैं, इन दैट सिचुएशन we need to apply that attribute, must hai bachcho, agar hum dekhiye is image ke andar img aise likhenge to hum image nahi laga sakte, hame src attribute
एसआरसी एट्रीब्यूट लगाना कंपलसरी है, तभी हम इमेज को अपने वेब पेज पर सेव कर सकते हैं. ओके, लेट्स डाउनलोड वन इमेज. ओके, वैसे तो मेरे पास है, लेट्स डाउनलोड वन इमेज, जस्ट डाउनलोड ए लोगो, राइट, दैट्स लोगो ऑफ एचटीएमएल 5, एचटीएमएल 5 का लोगो डाउनलोड करता है. ठीक है, एंड आई क्लियर दिस ड्रॉइंग वंस. ओके, एंड ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड के साथ भी ले सकते हैं, एंड सो मेनी ऑप्शंस आर देयर गाइस. मैंने आपको अभी बताया था कि हम लोग कहां से जाके करेंगे. देखिए कहां से जाके हम लोग कर सकते हैं, टूल्स में जाएंगे और टूल्स में जाके आपको साइज, है ना, लार्ज आइकन, मेरे को आइकन साइज चाहिए तो आइकन मैंने क्लिक कर दिया. ठीक है, लार्ज साइज नहीं चाहिए. और कलर, यहाँ पे अलग अलग कलर है तो कलर मैं ऐसे ही रहने देता हूँ, कलर को मैं चूज नहीं कर रहा हूँ कोई भी ऑप्शन कलर में मैं. एंड नेक्स्ट वी हैव यूज राइट्स, टाइप टाइप मुझे जीआईएफ नहीं चाहिए. टाइम जो लेटेस्ट पास्ट 24 आवर्स में यहाँ पर अपलोड हुए हैं. ओके, यहाँ पर लेकिन एचटीएमएल का मिल रहा है, ये मुझे मिल गया एचटीएमएल 5 का 17 आवर्स एगो, ये आइकन यहाँ पर डाउनलोड हुआ है. तो खैर मैं इसको ऐसा नहीं करता हूँ, मैं इसको एनी टाइम कर देता हूँ कि कभी भी किसी भी टाइम कोई भी यहाँ पर अपलोड हुआ हो वो सारे ही हमें दिखा दे. और आइकन बेस, तो यहाँ से एक अच्छा सा सुंदर सा HTML5 का उठाते हैं, चलिए यही उठा लेते हैं, ये अच्छा है, W3C पर ये है. एंड इसको मैं ऐसे कॉपी कर सकता हूँ बच्चों, कॉपी करने के बाद मैं अपने फोल्डर में जाता हूँ एंड फोल्डर ओपन हो गया और मैं यहाँ पर जाके इसको पेस्ट कर देता हूँ. ठीक है, आ गया. तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ F2 फाइल का नाम चेंज करके HTML 5, ओके, या फिर यहाँ पे डाल देता हूँ मैं लोगो, L-O-Logo, राइट. एंड आई नीड टू चेक द प्रॉपर्टीज, दिस इज PNG फाइल, है ना, यू कैन सी गाइज, दिस इज व्हाट, विच टाइप ऑफ दिस इज फाइल, PNG फाइल इज दिस. सो द एक्सटेंशन ऑफ दिस फाइल इज व्हाट, PNG, यू कैन सी हेयर PNG एक्सटेंशन .png, फाइल नेम इज लोगो एंड एक्सटेंशन .png. जैसे GIF एक होता है, GIF का फुल फॉर्म क्या होता है, एनीवन कैन टेल, यस, फुल फॉर्म ऑफ GIF, ग्राफिकल, यस, एनी मैसेज, चलिए कोई बात नहीं मैं बता देता हूँ, GRAPHICL, ग्राफिकल इंटर चेंज फॉर्मेट. ओके, .png का मतलब होता है, दिस इज फॉर GIF, .png, पोर्टेबल GRAPHICS, ग्राफिक्स, N का मतलब मैं भूल गया, चलो कोई बात नहीं, गूगल चेक करते हैं, PNG स्टैंड फॉर, PNG स्टैंड नहीं याद आ रहा है मेरे को, STANDY स्टैंड फॉर, अरे यार, PNG स्टैंड फॉर, ऑल पे जाते हैं एंड फुल फॉर्म, पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स, सॉरी, पोर्टेबल नेटवर्क, NETWORK, नेटवर्क ग्राफिक्स. और एक होती है हमारी GIF डॉट जी, सॉरी JPG, इसका फुल फॉर्म होता है बच्चों, जॉइंट पिक्चर एक्सपर्ट, ठीक है, जॉइंट GROUPE, जॉइंट पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप. You can check also that on this JPG stand for, actually बच्चों एक company है, Joint Graphics Expert Group, Joint Picture Expert Group, okay? .jpeg भी होता है और .jpg भी होता है, ठीक है, तो ये company है जिन्होंने इस को अपना extension दिया है. ऐसे अलग अलग बहुत सारे extensions होते हैं images के, तो हमें तो फिलहाल use करना है अपना PNG अपने वेब पेज पर. ठीक है, तो चलिए जल्दी से यूज करते हैं और चलते हैं अपने पेज पर. एंड देखिए यहाँ पर मैंने बैकग्राउंड तो लगा दिया है, अभी मुझे यहाँ पर लगाना है IMG SRC इक्वल टू
क्या नाम था हमारी इमेज का? यस, एनीवन कैन टेल? यस, क्या नाम था इमेज का, याद है? हेलो, लोगो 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 लोगो, एक्सटेंशन क्या था? एक्सटेंशन क्या था जल्दी बताओ? पीएनजी, पीएनजी, ठीक है। चलिए तो रन कराएं इसको। हाँ भाई, रन कराते हैं इसको, ठीक है। वेब पेज पर चलते हैं, लोड करते हैं अपने पेज को। और ये क्या हुआ, इमेज तो नहीं आई, अगेन प्रॉब्लम। यस, एनीवन कैन हेल्प मी? यस, टू सॉल्व दिस क्वेरी, एनीवन कैन हेल्प टू सॉल्व दिस क्वेरी? दिस इज अगेन प्रॉब्लम, दिस इज द फोल्डर। यस, दैट्स गुड मानवी, दैट्स गुड, दैट्स गुड, दैट्स गुड। सो यू आर एबल टू टेल हाउ कैन वी राइट। सो आई एम ए जी ई एस, इमेजेस स्लैश लोगो डॉट पी एन जी, दैट्स गुड। राशि एंड समीक्षा रिद्धि, दैट्स गुड, दैट्स गुड। आई डिड इट, आई डन इट, एंड चेक दिस। ओके, यू कैन सी द साइज ऑफ दिस आइकन इज टू मच लार्ज। यू कैन सी द बैकग्राउंड, हे स्टूडेंट्स, यू कैन सी द बैकग्राउंड ऑल्सो। ये इमेज बच्चों वेब पेज के ऊपर आई है। यू कैन ऑल्सो कॉपी दिस इमेज जस्ट लाइक द गूगल। ये जो हमारी इमेज है, देखो मैं यहाँ पे डेस्कटॉप पर इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है, इमेज आ गई, ठीक है। तो जस्ट लाइक द गूगल आई कैन ऑल्सो कॉपी द इमेज फ्रॉम माई साइड, राइट। सो वॉट इज देयर, दिस इज द इमेज, बट द साइज ऑफ द इमेज इज टू मच लार्ज। सो हाउ कैन वी, इफ आई वॉन्ट टू स्मॉल द साइज, हाउ कैन वी डू दिस, राइट। सो राइट नाउ यू कैन सी द बैकग्राउंड ऑल्सो। So I think you got the difference between image and background. Yes, anyone having doubt? देखिए background आपका आ रहा है, background आपके web page पर है, web page के साथ है, जैसे हम लोग color लगाते हैं, से background हम लगा सकते हैं, right? And image का मतलब है कि उस background के ऊपर जो body है हमारी, उस body के ऊपर हम लोग कोई image set कर रहे हैं, ठीक है, उस body के ऊपर हम लोग कोई image set कर रहे हैं, ये हमारी basic requirement है। Now one thing is here, I want to resize this image. So how can we do this? Just see, and I'm telling you how can we do this. And we have a width and we have height. Okay, two things we have, width and height. Two things we have, width and height. So by help of width and height, resize this image, okay, and these both are the attributes, these both are the attributes, and the value of this width and height, this is the value of this width and height is in pixels. This
दिस कॉन्फ्रेंस विल नाउ बी रिकॉर्डेड। मतलब क्या था बच्चों, देखिए ध्यान से समझिए, हाइट का मतलब ये था, ये दिस इज द हाइट, और विथ का मतलब क्या था, विथ का मतलब था ये, ठीक है, दिस इज विथ एंड दिस इज हाइट, राइट। वैसे आप लोग मैथमेटिक्स के स्टूडेंट्स हो, आपको ये सारी चीजें पता होनी चाहिए। तो हम इस तरीके से अपनी इमेज के साइज को छोटा बड़ा कर सकते हैं, ठीक है, समझ में आया यहां तक, कोई डाउट तो नहीं। नाउ माय नेक्स्ट रिक्वायरमेंट, ओके, मे बी समटाइम जैसे हम लोग पहले कर रहे थे बच्चों कि बैकग्राउंड हटा दूं, आई थिंक सबको ले सब लोगों के लिए अभी क्लियर है बैकग्राउंड का कंसेप्ट, तो मैं बैकग्राउंड हटा देता हूं और अपने वेब पेज को दोबारा से देखते हैं और देखते हैं बैकग्राउंड हटा के नहीं, और यस बैकग्राउंड हमारा हट चुका है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट इज व्हाट, देखिए जैसे कि पहले हो रहा था कि मैंने ये पाथ नहीं दिया था उसको, अब मैंने दिया लोगो डॉट पीएनजी, क्या होगा कि लोगो डॉट पीएनजी फोकस किया जाए और दिखाया जाए तो इस एरिया में, क्या यहाँ पर कहीं पर भी लोगो डॉट पीएनजी है, नहीं है सर, तो वो क्या करेगा, इमेज को शो नहीं करेगा, लेट्स सी, इमेज शो नहीं हो रही है, लेकिन क्या आपके साथ ऐसा कभी हुआ है जब आप इंटरनेट सफरिंग करते हैं कि भाई इमेज शो नहीं हो रही है ना, लेकिन मुझे ये भी नहीं पता चल रहा है कि यहाँ पे है क्या। अभी तो खैर हमने लोगो डॉट पीएनजी लगाया था तो हमें पता है कि यहाँ पर एचटीएमएल का लोगो है, लेकिन हम देखें कि अगर सपोज वी आर द न्यू यूजर, अगर हमने ये वेबसाइट डिजाइन नहीं किया है तो हमें तो नहीं पता होगा कि यहाँ पर क्या लगा हुआ है, किस चीज का लोगो है, तो कैसे इसको करें कि भाई अगर बाई चांस एक कंसेप्ट है, अगर बाई चांस इमेज शो नहीं हो कि भाई हमारा गूगल पे वो इमेज नहीं मिल रही है, उसी लोकेशन फाउंड नहीं हो रही है, या इमेज हमने गलत नाम लिख दिया, ऐसा भी हो सकता है। देखो मैं बताता हूँ आपको एक चीज और, एक और मैं छोटा सा आपको देता हूँ कि सपोज हमने यहाँ पर इमेजेस ये लगाया हुआ, ठीक है, तो वापस आ जाते हैं वेब पेज पर और इमेज हमारी आ गई, लेकिन अगर बाई चांस देखो स्पेलिंग अगर मैंने मिस्टेक कर दी, इसको कर दिया लोगो, देखते हैं कैपिटल से चेंज होता है कि नहीं, तो इमेज के नाम से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर मैं इसकी स्पेलिंग मिस्टेक कर देता हूँ, है ना, लॉग कर दिया, LOG, लॉग लॉग कर दिया, तो क्या होगा, तब भी प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि वो क्या करेगा, वो इमेजेस नाम के फोल्डर में LOG लॉग नाम से सर्च करेगा, क्या लॉग नाम की कोई इमेज है यहाँ पर, यस एनीवन, क्या लॉग नाम की कोई इमेज है यहाँ पर, नो, लॉग नाम की कोई भी इमेज यहाँ पर नहीं है, दैट इज द रीजन, अगर लॉग नाम की कोई इमेज नहीं है तो वो क्या करेगा, उसको मिलेगी नहीं तो वो क्या करेगा, इस तरीके से यहां पर आइकन शो करेगा कि भाई इमेज नहीं मिलेगी। तो मेरी रिक्वायरमेंट क्या है कि भाई अगर बाय चांस इमेज ना मिले, है ना, बाय चांस इमेज ना मिले तो उसकी जगह कोई टेक्स्ट लिखा आ जाए, जैसे अभी फिलहाल हमने यहां पे किसकी इमेज लगाई है, लोगो इमेज लगाई है ना, तो यहां पर लिखा आ जाए लोगो ऑफ HTML, तो उसके लिए बच्चों एक हमारे पास एट्रीब्यूट होता है, दैट एट्रीब्यूट नेम इज ऑल्ट, एट्रीब्यूट नेम इज ऑल्ट, ऑल्ट स्टैंड फॉर अल्टरनेट टेक्स्ट, ALTERNATE, अल्टरनेट टेक्स्ट, अल्टरनेट का क्या मतलब होता है, यस एनीवन कैन एबल टू टेल व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अल्टरनेट, यस okay, I received 4 messages, another option, yeah that's good, alternate text, ki by chance agar image show na ho, hai na, agar by chance image show na ho to kya kare, wahan par text show kar de jo bhi hum likhenge, theek hai, ki agar by chance image show na ho to wahan par jo text hum likh rahe hain wo show kar de, to kaise lagayenge bachcho, order ka koi option nahi hai, order aap koi bhi use kar sakte ho, aap pehle alternate laga sakte ho, to main yahan par इमेज के बाद लगा देता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ALT, और यहां पे मैं लिख देता हूं HTML5 लोगो, है ना, तो मैंने यहां पे एक बड़ा सा एक टेक्स्ट डाल दिया कि अगर बाय चांस इमेज शो नहीं हो तो क्या शो कर दे, HTML5 लोगो, ये टेक्स्ट वहां पर शो कर दे, अल्टरनेट टेक्स्ट शो कर दे, बट अभी तो इमेज शो हो रही है, प्रॉब्लम नहीं है, चलिए कुछ मिस्टेक्स कर देते हैं, इसका एक्सटेंशन हटा देते हैं, ठीक है, लेट्स सी व्हाट हैपन,
क्या आया? HTML5 लोगो, ठीक है, समझ में आया कि अगर इमेज वहां पर नहीं है, ठीक है, अगर इमेज वहां पर नहीं है, इस वेब पेज का साइज काफी बड़ा हो रहा है बच्चों, मैं इसको नॉर्मल कर देता हूँ, आई थिंक, सॉरी 100% कर देता हूँ, आई थिंक विजिबल टू ऑल, आई थिंक राइट, चलिए। तो अभी क्या हो रहा है कि ये आपको वहां पर क्या दिखने लग गया बच्चों, HTML5 लोगो ऐसा कुछ वहां पर दिखने लग गया, ठीक है। एंड ये जो हाइट एंड विड्थ है, मैं इसको कर देता हूं 100 by 150, ठीक है। और बच्चों बैकग्राउंड आई थिंक इसी वजह से काफी बड़ा आ रहा था, मैंने ध्यान नहीं दिया, बैकग्राउंड इक्वल टू bg.jpg, तो सुंदर सा बैकग्राउंड था, उसको वापस से लगा लेते हैं, ठीक है, ओके, समथिंग मिस्टेक, ओ या, IMA images/, सो बैकग्राउंड इज देयर, ओके, वेरी नाइस बैकग्राउंड, ओके, एंड इमेज यहां पर नहीं आ रही है, इमेज की जगह क्या लिखा रहा है, आप देख पा रहे हो, आप देख पा रहे हो, HTML5 लोगो ऐसे लिखा रहा है, क्यों लिखा रहा है, क्योंकि इमेज हमारी नहीं आ रही, नो, दिस इज नॉट पॉसिबल यश, दिस इज नॉट पॉसिबल, ओके, सो व्हाट हैपन हियर राइट नाउ, कि भाई हमारी इमेज नहीं आ रही है, तो वहां पर टेक्स्ट आ गया। अब टेक्स्ट की जगह मुझे क्या करना है, वापस से मैं उसको से चेंज कर देता हूं, कि जो हमने एक्सटेंशन लगाया था उसको लगा देता हूं, तो मैं कर देता हूं PNG एंड लेट्स सेव दिस एंड F5, एंड यू कैन सी देयर इज द HTML5 इमेजेस, राइट, एंड यू नो गाइस देयर आर सम मोर थिंग्स देयर, दैट थिंग्स आर व्हाट, अभी देखिए जो हमारी इमेज है बच्चों वो लेफ्ट हैंड साइड आ रही है, आपको ये सेंटर में चाहिए, आपको ये राइट में चाहिए, ऐसा भी हम कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल हम ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि हम ये सारी चीजें सीखेंगे CSS के थ्रू, ओके, ये सारी चीज हम किसके थ्रू सीखेंगे, CSS के थ्रू। मैं आपको एक और चीज दिखा देता हूँ, देखिए जैसे इस इमेज का एक बैकग्राउंड आ रहा है ना, जो अच्छा नहीं लग रहा, हम ये चाहते हैं कि इसका जो बैकग्राउंड है वो ट्रांसपेरेंट रहे, तो यहाँ पर एक सर्च करेंगे हम, लेट्स रन अगेन, सो आई एम सर्चिंग HTML5 लोगो, राइट, एंड लेट्स सर्च, गो टू द इमेजेस, एंड मुझे यहाँ पर कैसा लोगो चाहिए, तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ बच्चों ट्रांसपेरेंट, तो भाई ट्रांसपेरेंट लोगो चाहिए, उसके बैकग्राउंड में कुछ ना आए, जहां पर भी हम लगाए वो उसी चीज का बैकग्राउंड ले ले, तो ऐसा लेने के लिए अपन ये वाला कर लेते हैं, कोई सा भी हम आप उठा सकते हैं वैसे, एंड मैं इसको उठा लेता हूँ, चलो ठीक है, एंड आई सेव इन टू माई फोल्डर, गो टू द फोल्डर एंड अगेन सेव, एंड दिस इज लोगो, मैं इसको लोगो वन दे देता हूँ, ठीक है, लोगो वन नाम दे देता हूँ, लेट्स आई चेंज ऑन माई वेब पेज, सो आई डू लोगो वन एंड लेट्स सी द चेंजेस, क्या ये ट्रांसपेरेंट है, या लेट मी चेक, एंड आई डू रीलोड, देयर सम मिस्टेक, मे बी द दिस इमेज नॉट बी PNG, लोगो वन, and what is the, this is the JPG image, so that is the reason वो वहां पर नहीं आई, चलिए इसको JPG कर देते हैं, JPG, चलिए, so back to the web page and I do reload and no, transparent अभी नहीं मिल रहा है हमें, तो transparent हम सर्च कर सकते हैं बच्चों इसको, इस तरीके से आप वेब पेज पर जाके आप यहाँ पर transparent logo सर्च कर सकते हो, let me do colors and color में अपन लोग कर देते हैं transparent, let me check कुछ transparent के साथ आए हैं या नहीं, I think this one, maybe, let me move to my folder and logo 2, I'm giving the name logo 2 and let me check the type of this file, this is png file and okay, let me change it logo 2 and the type is png, let me check this is a transparent image or not, this is not transparent image, so you can search it as well, you know the concept of how can we search
images, right? How can we search big, small, and different size of images we have? Okay, so anything else? Anything which is need to be repeat again? इस आज की क्लास में अगर आपको कुछ लगता है कि ये टॉपिक आपको रिपीट चाहिए तो एनी क्वेरी? नो, दैट्स गुड. सो टू क्लियर टू ऑल, दिस इज ऑल क्लियर टू ऑल. ओके, दिस गुड. एंड वन थिंग इज हियर गाइस, यू मस्ट बी प्रैक्टिस कर रहे हो आप लोग? यस, प्रैक्टिस कर रहे हो आप लोग? रजत से यस तोमर, मिनी, प्रगति, अनुज, भूमि, महक, खुशी, एवरीडे सर. यस तोमर, क्या बात है, राइट? वेरी गुड यश. यस तोमर, आई अप्रिशिएट. मानवी, यश, पलक, मित्तल, दैट्स गुड. ओके, सो डू प्रैक्टिस एंड दिस इज कंप्लीट फ्रॉम माय साइड टुडे. Okay.